ବର୍ତ୍ତମାନର ବଡ଼ ଖବର ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ବଡ଼ ସୂଚନା। ଓଡ଼ିଶାକୁ ବାତ୍ୟା ଭୟ। ତେବେ ଆସୁଛି ଅକ୍ଟୋବର, ଓଡ଼ିଶାକୁ ଘାରିଲାଣି ବାତ୍ୟା ଭୟ। ଏପଟେ ବାତ୍ୟା ପ୍ରଭାବ 9 ଜିଲ୍ଲାକୁ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି କଲା ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ। ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ନେଇ ସତର୍କ ସୂଚନା ଜାରି କରିଛି ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ। ଜାଣିବା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଡିଟେଲ୍ସ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ। ତା ପୂର୍ବରୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ଯଦି ପାରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗସାଥିମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସେୟାର କରିନିଅନ୍ତୁ। जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखर आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता। तेज आसूची अक्टोबर, ओडिशा को घारिलाणी बात्या भय। अतीत अक्टोबर में अनेक बात्या आसुथारू आसंता अक्टोबर को नहीं भी सस्पेन्स। 1999 अक्टोबर 29 सृष्टि होता महाबात्यार छारखार होता ओडिशा। प्राण हराइथिले 10,000 रु अधिक लोक। 2013 अक्टोबर 12 ओडिशा छुईला बात्या फाइलेल। सेहीपरि दक्षिण ओडिशार होइथिला व्यापक क्षयक्षति। 2014 अक्टोबर 12 आसीथिला बात्या हुडहुड। उपकूल ओडिशा रे रचिथिला तांडव। 2018 अक्टोबर 10 रे आसीथिला बात्या तितिल। 2019 अक्टोबर 29 आसीथिला बुलबुल, घटाइथिला अनेक क्षति। केवल एतिक नहे 2024 रे भी आसीथिला बात्या दाना। विश्व पाणीपाग संस्थान आकलन अनुसार डिसेम्बर जाए जलवायु प्रक्रिया लाल लीनार सक्रियता रही, जो बात्या को नहीं बढ़ुची चिंता। नेगेटिव आईओडी और लालिना सक्रिय रहिले बात्या सृष्टि निमंते परिवेश को अनुकूल करता है। सामुद्रिक तापमात्रा 26.5 डिग्री अधिक रहिले यह बात्या सृष्टि सांग को बात्या को अधिक घनीभूत कराए। चलित वर्ष ही सबु स्थिति अनुकूल रहुथिबारु बात्या सृष्टि होबार आशंका को दृढ़ीभूत करिछि। तेबे विश्व पाणीपाग संस्था सहित अनेक पाणीपाग विज्ञानी भारतर पूर्व उपकूल और विशेषकर आंध्रରୁ पश्चिमबंग अंचल प्रभावित होइपारे बोली आशंका प्रकाश करिसेंते। बात्यागुड़िक उभय मौसुमी पूर्ववर्ती और परवर्तीकालीन समय सृष्टि होचे। सेहीपरि भीषण बात्या किंबा एहाठू अधिक शक्तिशाली होइଥିବା बात्यार संख्या मौसुमी परवर्ती समय बंगोपसागर वृद्धि पाउछे। अक्टोबर नवेम्बर डिसेम्बर में प्रायतः बात्या संगठित होता है, किंतु एबे एठारू आकलन करिहेब नाही। सेपटे बंगोपसागर सृष्टि होइଥିବା लघुचाप क्षेत्र यह अधिक घनीभूत हो पश्चिम उत्तर पश्चिम आड़क गति करिब। उत्तर आंध्र और दक्षिण छत्तीसगढ़ आड़क 48 घंटा मध्य गति करिब। प्रभाव राज्यर विभिन्न जिले में वर्षा नहीं सतर्कता जारी होइछे। तेज आसंता 24 घंटा 9 जिला को सतर्क रहिबाकू परामर्श दी जाइछे। कोरापुट और मालकानगिरी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि विभाग। एपटे 9 जिला को बिजुली घड़घड़ी सहित झड़ तोफान पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। कटक, गंजाम, पुरी, झारसुगुड़ा, केन्दुझर, खोर्धा, कोरापुट, नयगढ़, संबलपुर एसबू जिले में गोटे कि 2टी स्थान में आगामी 3 घंटा मध्य वर्षा सहित झड़ वर्षा घड़घड़ी वर्षा सहित 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर प्रति घंटा पवन बहिबार संभावना रही है।